हैव यू एवर वंडर्ड कि हमें हिकअप या आम भाषा में हिचकी क्यों आती है? क्या इसके पीछे भी कोई साइंस है, या फिर सच में किसी करीबी के याद करने से हमें हिचकी आने लगती है? ऐसे तो नहीं होता है। ऐसा होता तो तुम्हारे सुशील दोस्त हर टाइम तुम्हें अपनी गालियों में याद करते हैं और तुम्हें पूरा दिन हिचकियां आ रही होती। बात तो सही है। अबे साले। एक्चुअल में लंग्स और स्टमक के बीच में ये डायफ्राग्राम हमारी इनहेलिंग के टाइम पे एक्सपैंड और एक्सहेलिंग के टाइम पे कॉन्ट्रैक्ट होता है, और इसी का तालमेल करती है वोकल कॉर्ड्स की ग्लोटिस मसल, जो कि ओपन और क्लोज होती रहती है टू इनहेल द ऑक्सीजन। लेकिन कई बार ओवर और जल्दी खाना खाने की वजह से हमारा स्टमक फूल जाता है और हमारा डायफ्राग्राम इर्रेगुलर कॉन्ट्रैक्शन करने लग जाता है, जिसकी वजह से ग्लोटिस मसल के साथ उसका तालमेल बिगड़ जाता है और इसी की वजह से ऑक्सीजन प्रॉपर्ली इनहेल नहीं हो पाती है, जिसकी वजह से हिकअप प्रोड्यूस होती है। वीडियो पसंद आई तो लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलें।